हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये हमारा सफ़र। गुड मॉर्निंग। मैं अभी सोकर उठा हूँ और आप देख सकते हो मेरे पीछे एक स्कूटी खड़ी है। ये मेरी ही स्कूटी है, चारों तरफ से डैमेज है। अब मैं आपको दूसरी साइड से दिखा देता हूँ कि ये कैसे दिख रही है, कैसे नहीं दिख रही। अब हम जा रहे हैं अपने स्कूटी के सारे पार्ट्स लेने के लिए। मैं जा रहा हूँ वैसे झील, क्योंकि वहाँ से मिलते हैं सस्ते सस्ते पार्ट्स। तो अब दिखाता हूँ आपको कहाँ जाता हूँ, कैसे होती है हमारी स्कूटी ठीक, और उसके पार्ट्स कब चलकर नई जैसी कैसे लगेगी। तो चलते हैं, आज का सफ़र शुरू करते हैं। तो चलिए भाई। तो हम आ चुके हैं झील में। यहाँ से हम ले रहे हैं पल्ले आते हैं, उन्हें चेक करते हैं, फिर जाते हैं हम मैकेनिक के पास। कितना टाइम बोलेगा उससे पैसे पूछेंगे। अभी तो मुझे दोनों पल्ले मिल गए हैं, क्योंकि लोकल में दोनों आते हैं, जेन्युइन में सिर्फ एक आता है। अब देखते हैं, मैकेनिक के पास जाते हैं, फिर बताते हैं आपको क्या है क्या नहीं है। लेकिन आज पूरी नहीं दिखाएंगे आपको, तो चलो चलो। तो ये रही मेरी स्कूटी। ये यहाँ का लग चुका है पूरा। अभी तो इसकी धुलाई होगी, सीट कवर लेकर आना है, ये लगेगा, पूरी साफ़ होगी, टायर वायर क्लीन होंगे। अभी इसकी सेटिंग बिठा रहे हैं, क्योंकि ये भी कह रहे हैं कि वो टूटा हुआ था। चलो खैर, ये तो लग चुका है, एडजस्टमेंट पूरी आ चुकी है। आगे आगे दिखाते रहेंगे जैसे जैसे बनेगी। तो यहाँ चल रहा है अभी भी काम, उसकी सेटिंग नहीं हो पा रही है। भैया लगे तो पड़े हैं यहाँ पे, इसके आगे की सेटिंग भैया ने रेडी तो करा है उसे। अब देखो लगेगा कैसे लगेगा, तब दिखाता हूँ। आया फर्क? हाँ, थोड़ा सही हो गया, मतलब ज़्यादा नहीं, नॉर्मल। यहाँ से हो रही है हमारी स्कूटी की। सेटिंग हो चुकी है, शीशे लगने बाकी। इसके बाद भैया धोगे ना, सिंपल ब्रेक देखे ना, टाइट कर देना। यहाँ पे सारे नट लग चुके हैं। एक पार्ट था जो टूटा हुआ था, वो भी फिक्स हो चुका है। इसमें ब्रेक टाइट, स्कूटी की हो चुकी है टाइट। अब धोएंगे पाजी हमारी स्कूटी को, चकचका कर। अब दिखाएंगे आपको बिल्कुल नई जैसे स्कूटी। अभी तो यहाँ पर डल रहा है अब साबुन।
स्कूटी अभी आ चुकी है। अब हम जा रहे हैं यहाँ से झील, क्योंकि ये जो इसका सीट कवर का बाकी का काम रह गया, सीट कवर का काम करवाएंगे, फिर आपको एक बार इसका लुक दिखाएंगे कैसे लग रही है कैसे नहीं लग रही। तो चलिए मेरे साथ चलते हैं झील। तो अब मैं आ चुका हूँ घर, स्कूटी हो चुकी है पूरी तरह से सेट। अब आपको दिखाता हूँ कि स्कूटी लग किस रही है। कैमरा फ्लिप। वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करिए। आगे जाकर आपको बताऊंगा, अगर आपको जानना है कि इसमें कितनी कॉस्ट लगी कैसे लगी, तो मैं आपको पर कॉस्ट का हिसाब भी दे सकता हूँ, कितने लगी हैं कितनी लगी। कमेंट सेक्शन में आप बता दीजिएगा, मैं आपको कमेंट सेक्शन में ही रिप्लाई कर दूँगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और हम भी चलते हैं अब घर।